फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिक पॉइंट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त शाहबाज मलिक। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आपके एलसीडी या एलईडी टीवी में साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या साउंड उसमें बिल्कुल नहीं आ रही है तो आप उसको किस तरीके से ठीक करेंगे। इस वीडियो में दोस्तों मैंने सोनी ब्रेविया का एक एलसीडी टीवी इस वीडियो में इस्तेमाल किया है, जिसमें दिक्कत यह है कि इसकी साउंड नहीं आ रही है। तो अगर आप वॉल्यूम कितनी भी इंक्रीज करें लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रही है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सभी एलसीडी टीवी में साउंड को कंट्रोल करने के लिए TDA7491MB आईसी लगी हुई होती है। यह आईसी सभी एलसीडीज में होती है। तो हमारे एलसीडी टीवी में प्रॉब्लम साउंड से रिलेटेड है, तो सबसे पहले हम इसी आईसी को चेक करेंगे। यह इस टीवी में दो लगी हुई हैं, एक बेस के लिए और दूसरी साउंड को एम्पलीफाई करने के लिए। तो चलिए इन दोनों आईसी को चेक कर लेते हैं। तो जब हमने इस आईसी की पिन पर चेक किया तो हमने देखा कि इसकी पिन पर 0.6 वोल्टेज आ रही है, जो कि 0.6 वोल्टेज नहीं होनी चाहिए। इससे काफी ज्यादा 10 वोल्टेज के अराउंड होनी चाहिए। तो हमने इससे पहले चेक किया, तो इससे पहले चेक करके हमने पाया कि एक रजिस्टर है जो 1 ओम का है, छोटा सा रजिस्टर 1 ओम का लगा हुआ है। यह केवल 0.6 वोल्टेज डिलीवर कर रहा है, लेकिन इनपुट पे यह 16.5 वोल्टेज ले रहा है, लेकिन आउटपुट में यह केवल 0.6 वोल्टेज दे रहा है। इसका मतलब तो यह हुआ कि यह रजिस्टर खराब है।